इन ट्रैक्टर फेज 2 की दूसरी कुरानंदाजी होने जा रही है। इसमें जिन लोगों ने एप्लीकेशनें दी हुई थी, ये 75 हॉर्स पावर से लेके 125 हॉर्स पावर के लिए जिन्होंने दरखास्तें दे रखी थी, तो उनको अब दोबारा चांस मिल गया। दूसरी कुरानंदाजी में वो सारे एप्लीकेंट शामिल हो चुके हैं। तो आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे कि वो आप कैसे चेक करेंगे और अ, वो नाम आपका कैसे दूसरी कुरानदाजी में शामिल होगा। तो हमारी वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें ताकि आने वाले वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहें। तो ये जो स्कीम थी ग्रीन ट्रैक्टर फेज 2 में, इसमें 75 हॉर्स पावर से लेके 185 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर रखे गए थे, जिसपे 10 लाख रुपए की सब्सिडी गवर्नमेंट के तरफ से दी गई थी। तो उसमें जिन लोगों ने एप्लीकेशनें दे रखी थी, उनकी पहला कुरानदाजी में अगर नाम नहीं निकला, तो वो अब दूसरी कुरानदाजी में ऑटोमेटिकली दरखास्त देने वाले हजरात शामिल हैं। तो उसमें कुरानदाजी में आपका नाम अगर निकलता है तो आपको दोबारा मैसेज आएगा। तो जिन जिन लोगों ने दरखास्त दी हुई थी लेकिन उनका पहली कुरानदाजी में नाम नहीं निकला, कुरानदाजी में वो नाम शामिल नहीं हो सके, तो अब वो अपने मैसेज और अपने मोबाइल को ऑन रखें जो नंबर आपने दर्ज किया था एप्लीकेशन देते वक्त। तो अगर आपका इस कुरानदाजी में भी नाम निकल आया, तो आप उसको दोबारा ट्रैक्टर को ले सकेंगे और उस पे 10 लाख रुपए की सब्सिडी के भी आप मालिक बन सकते हैं। तो आप इसको देखते रहें, ये वीडियो भी हमारी देखते रहें। जिनके नाम निकलेंगे इंशाल्लाह, वो जैसे कुरानदाजी के बाद लिस्टें जारी होंगी तो इंशाल्लाह उसकी लिस्ट भी आपके साथ शेयर करेंगे, उनके नाम भी बताएंगे। तो आप इस नंबर को ऑन रखें जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त लिखा था। उस पे मैसेज भी आएगा और कॉल भी आएगी। तो इंशाल्लाह उसमें शामिल हैं। तो इसमें मजीद कोई इंफॉर्मेशन लेना चाहें तो आप कमेंट्स में अपना सवाल लिखें, हम इंशाल्लाह उसका जवाब देंगे। तो बाकी प्रोसेस बिल्कुल सेम होगा जैसे पहले कुरानदाजी होने के बाद लिस्टें जारी की, लिस्टों के बाद फिर आपको सब्सिडी दी गई और उसके साथ जितनी अमाउंट आपके जिम्मे थी उसके पे ऑर्डर भी आपने बैंक में जमा करवाने के बाद आपको ट्रैक्टर मिलेगा। उसमें जो आपने पहले से सिलेक्ट किया हुआ था ट्रैक्टर, वही आपको मिलेगा। उसमें कोई तब्दीली नहीं होगी, कोई चेंजिंग नहीं होगी। और इसके बाद ये जैसे मरहला कंप्लीट होगा, उसके बाद फेज 3 आने वाला है ट्रैक्टर, ग्रीन ट्रैक्टर का। तो उसमें छोटे फार्मर जो है वो भी ट्रैक्टर हासिल करेंगे। उनकी तादाद भी 10,000 है। तो मजीद कोई अगर सवाल है तो आप राब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।